चूल्हे में लकड़ी लगा देती हूँ। अबे रीना के बच्चे, तूने ये क्या कर दिया? अब तो मैं तुझे बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी। अरे अरे मीना रुको, अभी मैं कुछ करती हूँ। अरे दीदी देखो ना, मेरा दिमाग का कमाल देखो, ये सही हो गया। अबे चट्टी वो तो सही हो गया, अब उसी के साथ तू भी सही हो जा। रुक अभी बताती हूँ।